सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल नूर खान ऑफिशियल। सबसे पहले तो थैंक यू सो मच फॉर ऑल ऑफ माय यूट्यूब फैमिली कि आप लोगों ने इतना ज़्यादा प्यार दिया कि इतने जल्दी मेरा 1K सब्सक्राइबर पूरा हो गया। आज का जो ब्लॉग है, आज का ब्लॉग में हम लोग जाएंगे कलकत्ता में जो पेट्स मार्केट रहता है संडे को, तो वो हम लोग विज़िट करेंगे और विज़िट करने के बाद फिर हम लोग प्राइस कंपेयर करेंगे कि वहाँ का प्राइस ज़्यादा है या सरामपुर में प्राइस ज़्यादा है। देरी ना करके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहें, उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छा वीडियो।
सो अभी शाम के 6 बजने वाले हैं और मैं जस्ट अभी घर पहुंचा हूँ। बहुत ज़्यादा थक गया हूँ और एक लाइक तो बनता है यार इस वीडियो के लिए, क्योंकि मैंने हर एक चीज़ का प्राइस आप लोगों के सामने रिवील किया। सो प्लीज़ एक लाइक कर देना और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो लोग एक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।